धारचूला में हवन यज्ञ व भंडारे के साथ हुआ दुर्गा पूजा का समापन। क्षेत्र की सुख शांति और समृद्धि की गई कामना। धारचूला नगर के हनुमान व दुर्गा मंदिर में नवरात्रि से शुरू हुई दुर्गा पूजा का शुक्रवार को हवन यज्ञ व भंडारे के साथ समापन हो गया है। मंदिर के मुख्य पुजारी पंडित दिनेश चंद्र जोशी के द्वारा गणेश पूजा, दुर्गा माता का आह्वान, स्नान, श्रृंगार, भोग आरती के साथ मुख्य यजमान पंडित राकेश तिवारी परिवार के द्वारा पूर्ण विधि विधान से मां दुर्गा की पूजा अर्चना करते हुए शुक्रवार को हवन यज्ञ करके क्षेत्र की सुख शांति और समृद्धि की कामना की गई। साथ ही भंडारे का आयोजन भी किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु मौजूद रहे। मंदिर कमेटी के अध्यक्ष वरिष्ठ व्यापारी अनिल कोहली ने बताया कि मंदिर में पंडित ललित मोहन तिवारी, डॉक्टर गौतेंद्र सिंह के नेतृत्व में बड़ी संख्या में महिलाओं ने भजन कीर्तन का भी आयोजन किया। श्रद्धालुओं के सहयोग से भंडारे का आयोजन भी किया गया। इस दौरान राजलक्ष्मी तिवारी, वैभव दयाल सहित दर्जनों श्रद्धालुओं ने अपना सहयोग प्रदान किया। जिलाधिकारी ने विभिन्न क्षेत्रों में चल रहे निर्माण कार्यों का किया स्थलीय निरीक्षण, अधिकारियों को दिए जरूरी दिशा निर्देश। जिलाधिकारी रीना जोशी के द्वारा आज ग्राम सभा नाचनी, कोटियुड़ा, हुपली क्षेत्र में तटबंध आरसीसी पुलिया, पुस्ता व चामी भेसकोट में मुख्यमंत्री घोषणा से बने आरसीसी पुलिया निर्माण के कार्यों का स्थलीय निरीक्षण किया। स्थानीय लोगों ने जिलाधिकारी से बांसबगड़ व खेत भराड़ में नदी के तेज बहाव से खतरे की जद में आ रहे भवनों की सुरक्षा हेतु निर्माण कार्य कराने की मांग की गई। जिलाधिकारी के द्वारा ग्रामीणों को शीघ्र समस्याओं का समाधान करने का भरोसा दिलाया गया। इस दौरान जिलाधिकारी के द्वारा अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश जारी करते हुए क्षेत्र में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखने के लिए भी निर्देशित किया गया। इस दौरान मुंशियारी के उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी सहित अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। होटल में शराब पिलाते हुए एक अभियुक्त को जोलजीबी पुलिस ने बंगापानी से किया गिरफ्तार। पुलिस अधीक्षक लोकेश्वर सिंह के आदेश के पालन में प्रभारी निरीक्षक थाना जोलजीबी अशोक कुमार सिंह के नेतृत्व में पुलिस टीम द्वारा कस्बा जोलजीबी के थाना क्षेत्र बंगापानी के एक ढाबे में चेकिंग कर होटल संचालक हयात सिंह पुत्र खड़क सिंह निवासी बंगापानी उम्र 61 वर्ष थाना मुंशियारी जिला पिथौरागढ़ को अवैध रूप से लोगों को शराब पिलाते हुए गिरफ्तार कर उसके विरुद्ध थाना जोलजीबी में धारा 21/60 आबकारी अधिनियम के अंतर्गत अभियोग पंजीकृत किया गया है। बीजेपी ने तल्ला जोहार से संबंधित समस्याओं के समाधान की नाचनी में जिलाधिकारी से की मांग। तल्ला जोहार बीजेपी के मंडल अध्यक्ष सुंदर सिंह मेहता के नेतृत्व में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने आज नाचनी में जिलाधिकारी रीना जोशी से मुलाकात कर थलमुंशियारी मोटर मार्ग के अंतर्गत दुर्घटना संभावित क्षेत्रों में जरूरी कार्य कराने, हजारों श्रद्धालुओं के लिए आस्था के केंद्र होकरा माता मंदिर जाने वाले मोटर मार्ग के चौड़ीकरण के लिए शीघ्र टेंडर प्रक्रिया जारी करने, हजारों की आबादी के लिए स्वास्थ्य सेवा सुनिश्चित करने वाले तेजम चिकित्सालय में चिकित्सकों, टेक्नीशियन सहित जनरेटर की व्यवस्था करने तथा तटबंध निर्माण कार्य एवं शवदाह गृह बनाने सहित अन्य मांगों को लेकर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। जिलाधिकारी ने प्राथमिकता के आधार पर समस्याओं के समाधान करने का बीजेपी कार्यकर्ताओं को आश्वासन दिया। इस दौरान भवान मेहरा, दीपक चुफाल, खुशमन राणा, मनोज जोशी, कमल कोरंगा, कुणाल राठौर, युवा मोर्चा के अध्यक्ष अजय दसोनी आदि मौजूद रहे। बलवाकोट में कलश यात्रा के साथ निकाली गई श्री राम परिवार की झांकी, भंडारे का भी हुआ आयोजन। पीएनएफ पब्लिक स्कूल प्रबंधन के द्वारा बलवाकोट नगर में श्री राम परिवार की भव्य झांकी निकाली गई। इस दौरान पूरा क्षेत्र जय श्री राम के नारों से गूंज उठा। प्रबंधक प्रमोद एरी ने बताया कि छात्रों के द्वारा पारंपरिक परिधानों में कलश यात्रा के साथ श्री राम परिवार की सुंदर झांकी निकाली गई। छात्रों को प्रबंधन के द्वारा मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु राम के आदर्शों को अपने जीवन में स्वीकार करते हुए श्रेष्ठ नागरिक बनकर देश सेवा का कार्य करने के लिए प्रेरित किया गया। श्री राम परिवार की यात्रा के बाद स्थानीय राम मंदिर बलवाकोट में भंडारे का आयोजन हुआ, जिसमें बड़ी संख्या में स्थानीय तथा वाहनों में आवाजाही कर रहे श्रद्धालुओं ने प्रसाद ग्रहण किया। महिलाओं ने सीमांत के गांवों में चलाया नशा मुक्ति अभियान, सीमांत को नशा मुक्त करने का किया आह्वान। सामाजिक कार्यकर्ता लीला बगन्याल के नेतृत्व में महिलाओं ने चौतास घाटी में भ्रमण कर ग्राम सभा सोसा के तोक, पस्ती, नियांग, जयकोट में नशा मुक्ति अभियान चलाकर लोगों को नशे के दुष्परिणामों से अवगत कराते हुए सीमांत क्षेत्र को नशा मुक्त बनाने का आह्वान किया।
महिलाओं के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों से स्वच्छता के प्रति भी जागरूक रहने की अपील की गई। सामाजिक कार्यकर्ता लीला बगनियाल ने बताया कि ग्रामीणों के द्वारा बताई गई संचार, सड़क आदि समस्याओं को भी प्रशासन के समक्ष रख शीघ्र समाधान कराए जाने की मांग की जाएगी। अहिंसा गांधी जी के प्रेरणा के स्वरूप सत्याग्रह के रूप में हमारा ये कार्यक्रम होना है। पूरे प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये जनता को संदेश देना चाहते हैं कि आज विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र अलोकतांत्रिक तरीके से हमारे नेता, राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी जी के सदस्यता को खत्म करने जा रहे हैं, जिससे पूरे विश्व में इसका गलत संदेश जा रहा है। जो अलोकतांत्रिक तरीके से सदस्यता खत्म की है वो सदस्यता वापस किया जाए। और साथ ही जो आज देश में महंगाई दिन प्रतिदिन बढ़ रही है, जिस प्रकार से उत्तराखंड के राज्य में आज सिलेंडर महंगा हो रहा है तो ब्लेंडर सस्ता हो रहा है, इसलिए हम हमारी सरकार उत्तराखंड सरकार से भी अनुरोध करना चाहेंगे कि सिलेंडर सस्ता किया जाए, खाद्य वस्तु सस्ता किया जाए और जो देश में अत्याचार है उसको कम किया जाए। अहिंसा के रास्ते पे चल के पूरे देशवासियों को बताएंगे, क्योंकि आज देश में इतना विरोध और इतना एक अजीब सा माहौल ऐसा हो गया कि सारी चीज़ों जिस प्रकार से महंगाई है, एक भारत में आज कोई भी अपने मुद्दों को रख रहा है तो वो स्वतंत्र नहीं है, क्योंकि आज जो हमारे देश के मीडिया है उसी को भी आज पूरा चकनाचूर कर दिया, उनको खरीद के या फिर उनको दबाव के डरा के। तो आज आप लोग ही एक माध्यम है सत्य को आगे लेके जाने का, तो आपके माध्यम से हम पूरे देश में आज अहिंसा पे चलकर, उनके रास्ते पे चलकर, सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य का आग्रह करना, इसलिए हम सत्य के लिए आग्रह करेंगे और पूरे देशवासियों को बताएंगे कि आग्रह के साथ कि आप लोग भी जो संविधान है हमारा उसको बचाए रखें। से आज देख सकते हैं कि जो भाजपा की सरकार सत्ता में बैठी हुई है वो दिन प्रतिदिन सिलेंडर, चाहे सिलेंडर हो या फिर रसोई खाद्यान्न सामग्री हो, कोई भी सामग्री आज आम महिला के लिए खरीदना मुश्किल हो गया है। जिस प्रकार से आज भाजपा सरकार की मंशा जाहिर है कि वो युवाओं को ब्लेंडर सस्ता करके उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है और घर के जो रसोई गैस होती है सिलेंडर को वो महंगा करके एक तरफ से महिलाओं के साथ अत्याचार करती है। जितने भी बड़े बड़े नेता हैं जिन्होंने गोधरा कांड, कितने कितने कांडों में उनके नाम है, वो तो आज मंत्री बन के देश को चला रहे हैं। और जो विरोध कर रहा है, अडानी का विरोध कर रहा है, अंबानी का विरोध कर रहा है, उनको उनकी सदस्यता खत्म कर रहे हैं। ऐसे तो देश नहीं चल पाएगा। अगर यही पहले कांग्रेस करती तो आज के दिन में कोई दल पैदा नहीं हुआ होता। अगर यही कार्य अगर पहले से किया होता। अडानी जी को पहुंचा दिया है। हमारे LIC का ही ले लीजिए, 40 लाख करोड़ लोगों का जो पैसा है वो सारा उन्होंने अडानी को दे दिया है। सिर्फ राहुल गांधी ने यही तो पूछा था कि अडानी इतने जल्दी इनका पैसा कहाँ से आया और इनकी सहायता किसने की, तो इतने में इनकी सदस्यता रद्द कर दी है। इस दिन हमारा विषय ये है कि भाई आपने कोर्ट के फैसले के अनुसार उनकी सदस्यता रद्द की, ठीक है, लेकिन नियमानुसार नहीं की। हम कहते हैं कि भाई धारा 19 इस बात को कहती है, 19(1) इस बात को कहती है कि भाई कोई भी किसी भी सदस्य की अगर सदस्यता रद्द करनी है तो उसकी अनुशंसा के लिए राष्ट्रपति को भेजा जाता है। राष्ट्रपति चुनाव आयोग के साथ विचार करके उसके बाद उसमें निर्णय कमेटी लेती है कि उसकी सदस्यता कब रद्द की जाए। अभी तो कोर्ट ने उनको 30 दिन का समय दे रखा था कि भाई आप हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं, वो क्या निर्णय लेंगे। तो इतनी जल्दी आनन फानन में ऐसा क्या हो गया, राहुल गांधी ने ऐसा क्या अत्याचार कर दिया या देश के लिए ऐसे क्या खतरा बन गया राहुल गांधी कि वो आपको आज शाम को क्या कहते हैं लोअर कोर्ट जो है गुजरात की वो सुनाती है, उसको सजा सुनाती है और आप सूरत की, और आप जो है उसी सुबह उसकी सदस्यता समाप्त कर देते हो। ये तो प्रश्न है, ये तो सबके लिए प्रश्न है ना। उनकी हार्ड कॉपी भी शायद पहुंचने में टाइम लगा हुआ वहां से उस कोर्ट तक पहुंचने में। विधानसभा जो संसद के सदस्य अध्यक्ष जी हैं उनके बिल्डा के पास वो पहुंचने में टाइम लगा होगा। ये तो बड़ा अनहोनी है। ये तो भाई ऐसा तो कभी आज तक हुआ ही नहीं। आज भारतवर्ष ही नहीं पूरा विश्व इस बात को देख रहा है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन इस बात को कहते हैं। आज कहते हैं कि नहीं उन्होंने विरोध में स्वर दी। भाई मीडिया है, आज संसद में भी आज कोई बात बोली जाती है तो पूरा विश्व देखता है उसको। इसमें ये विरोधाभास क्यों है? यही प्रश्न हम कर रहे हैं कि उनकी सदस्यता समाप्त करने में जो जल्दबाजी की वो अलोकतांत्रिक है। इस बात को हमारा प्रश्न संसद से है और भाजपा से है।
अश्विनी बने नगर कांग्रेस के अध्यक्ष। संगठन का आभार जताते हुए संगठन को मजबूत करने की कही बात। कांग्रेस पार्टी के द्वारा धारचूला नगर का अध्यक्ष अश्विनी नपलचाल को नियुक्त किया गया है। नगर अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी मिलने पर उन्होंने संगठन का आभार जताते हुए बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत करते हुए संगठन का विस्तार करने की बात कही है। अध्यक्ष का पद दिया गया है, इसलिए मैं जितने भी वरिष्ठ पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं का शुक्रगुजार करता हूं कि मुझे इस पद में के लायक समझा। पार्टी को आगे से आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा और जो आगामी चुनाव है इसके लिए भी मुझे भी बहुत तत्पर रहना पड़ेगा और मुझे भी कार्यकर्ता हैं और वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, वरिष्ठ लोग हैं, उनका सहयोग की आशा करके मैं इस पद को आगे से आगे कार्य करने की कोशिश करूंगा।